ये या बरबल तो आप सबको पता तो चले ही गया होगा कि आज हम क्या बनाने वाले हैं तो जी आज हम बनाने वाले हैं चमचम -चम। तो ये ना बंगाली की सबसे फेमस और सबसे फेवरेट स्वीट होती है सब लोग को ये इतनी पसंद आती है कि ये एक बार में तो इससे मन भरता ही नहीं है तो यहाँ पर हमने घर का बनाया हुआ छेना यूज़ किया है एक बैच इसमें यूज़ करेंगे दूसरी बैच का कुछ और बनाएंगे फिर उसके अंदर हमने यहाँ पे दो चम्मच जितना मैदा यूज़ किया है आप चाहे तो कॉर्नफ्लोर भी डाल सकते हैं जैसे हलवाई लोग कॉर्नफ्लोर डालते हैं उस तरह से आप बना सकते हैं पर हम यहाँ पर मैदे से बनाएंगे करीब एक डेढ़ लीटर जितना हमने दूध लिया था और उसके अंदर हमने विनेगर डालकर हमने उसका छेना बना लिया था और आप चाहें तो बाहर का भी पनीर यूज़ कर सकते हैं पर हमने यहाँ पे घर का ही पनीर यूज़ किया है तो ये वाला पनीर जो होता है ना फ्रेशली मेड होता है तो इससे बहुत ही अच्छे वाले चमचम बनते हैं तो जब भी आप बनाओ तो घर का ही पनीर यूज़ कीजिएगा वो ज़्यादा बेहतर रहता है तो पनीर के अंदर हमने दो चम्मच मैदा ऐड किया था और उसे अच्छे से हमने मसल के मिक्स कर लेना है एकदम ही चिकना कर लेना है आपका पनीर जो है उसका सारा ही पानी जो है वो निकल जाना चाहिए क्योंकि अगर वो रह जाएगा तो जब हम इसको उबालेंगे चमचम -चम को चाशनी में तो ये फट सकते हैं तो आप क्या करें अगर आपको ज़्यादा मॉइस्चर लग रहा है तो आप इसके अंदर दो टेबल स्पून जितनी सूजी ऐड कर सकते हो क्योंकि सूजी जो है वो सारा ही मॉइस्चर अब्जॉर्ब कर लेगी और फिर हमने पर पनीर को अच्छे से मसल के चिकना कर लिया और उसके इस तरह से बॉल्स बना लिए थे पाँच छः अब दूसरी साइड हम क्या करते हैं चाशनी को उबलने के लिए रख देते हैं तो हमने यहाँ पर तीन कप जितनी शक्कर ली है और उसका डबल हमने यहाँ पे पानी यूज़ किया है यानी कि छः कप जितना पानी यूज़ किया है क्योंकि हम हमारे जो चाशनी है ना उसको गाढ़ा नहीं बनाएंगे एकदम पतला बनाएंगे जिससे कि हमारे चमचम जो है उसके अंदर चाशनी जो है वो बहुत ही अच्छे से अब्जॉर्ब हो जाए और जब तक हमारी चाशनी उबलती है तब तक हम यहाँ पर चमचम बनाकर रेडी कर लेते हैं तो इस तरह से हमने यहाँ पर इसे सिलेंड्रिकल शेप दिया है आप चाहे तो ट्रायंगल बना सकते हैं स्क्वायर बना सकते हैं या फिर आप इसको गोल भी बना सकते हैं एकदम चपटा वाला तो चमचम के बहुत सारे शेप होते हैं आप इसे अपनी मर्जी से शेप दे सकते हैं तो हमने यहाँ पर इसे एकदम ही लंबे लंबे बनाकर रेडी कर, कर दिए हैं और अब हम इसे हमारी चाशनी के अंदर उबलने के लिए डाल देंगे चाशनी को हमने जब तक शुगर जब तक मेल्ट नहीं हो गई तब तक उबाला और फिर उसके अंदर हमने चमचम -चम को ऐड कर दिया अब हम यहाँ पर येलो कलर के चमचम -चम बना रहे हैं तो थोड़ा सा फूड कलर ऐड करेंगे ये ऑप्शनल है चमचम -चम वाइट कलर के भी होते हैं तो आप अगर इसको फूड कलर को स्किप करना चाहे तो कर सकते हैं हमने यहाँ पर चुटकी जितना येलो वाला फूड कलर ऐड किया है और बाकी हमने केसर ऐड किया है तो यहाँ पर हमने करीब पंद्रह बीस केसर के धागे के ऐड किए हैं आप केसर को स्किप बिल्कुल मत करना क्योंकि इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है तो आप डाल देखना बहुत ही टेस्टी लगेगा और हमारे चमचम -चम जो है उसे छः से सात मिनट के लिए उबालना है चाशनी के अंदर ये जो हमारा चमचम है वो साइज़ में डबल हो जाएंगे और जब उबल जाए तब हम इसका पानी अलग कर देंगे और चमचम चम को अलग कर देंगे अब हम यहाँ पर इसके अंदर की फिलिंग रेडी कर रहे हैं तो हमने यहाँ पर एक कढ़ाई में खोया ले लिया है ये जो खोया है ये करीब 100 ग्राम जितना खोया लिया है हमने अब इसको हमें अच्छे से गर्म करना है आप घर से बनाया हुआ खोया भी यूज़ कर सकते हो पर अभी हमने बाहर से पैकेट वाला खोया यूज़ किया है तो ये इज़िली अवेलेबल होता है तो कोई भी खोया जब यूज़ करो तो उसे गर्म करके ही यूज़ करना चाहिए क्योंकि गर्म करने से क्या होता है उसके अंदर का जो मॉइस्चर होता है वो ख़त्म हो जाता है और खोया जो है वो एकदम ही सॉफ्ट हो जाता है अब खोया के अंदर हमने यहाँ पर मिल्क पाउडर और शक्कर दोनों को मिक्स करके ऐड कर दिया है शक्कर हमने यहाँ पर बुरू शक्कर यूज़ की है आप चाहे तो पिसी हुई चीनी भी यूज़ कर सकते हो और इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है अब जो हमने चमचम बनाया है उसके बीच में इस तरह से कट लगाना है पूरा हम अलग नहीं कर दे रहे यहाँ पर थोड़ा सा कट लगा रहे हैं और बीच में हमने जो खोया का स्टफिंग बनाया है वो इसको अच्छे से दबा दबा के इसको प्रेस करके हम इसके अंदर फिल कर लेंगे तो आप इसके अंदर कोई सी भी फीलिंग यूज़ कर सकते हो जैसे कि आप दूध के अंदर थोड़ा सा मिल्क पाउडर डालकर उसे उबालकर उसकी रबड़ी बना कर भी फिल कर सकते हो या फिर आप खोया की भी यूज़ कर सकते हो तो हमारे चमचम यहाँ पर फिल होकर रेडी हो गए हैं तो हमने इसको डेकोरेट कर लिया है यहाँ पर हमने चांदी के वर्क का यूज़ किया है और ऊपर से थोड़े से पिस्ता के हमने चंक्स ऐड कर दिए हैं छोटी छोटी सी तो बस ये हमारे चमचम -चम जो है वो रेडी हो चुके हैं तो आप लोग भी इस तरह से चमचम -चम बना के ट्राई ज़रूर करना और लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना इंस्टाग्राम पे और फेसबुक पे हमें फॉलो कर दीजिए और हमें बताइएगा कमेंट में कि आपको चमचम कैसे लगे ठीक है बाय